Assalamu alaikum students. In this part 2 of the video, we will be talking about conjunctions. क्योंकि हमारा जो टॉपिक है वो कनेक्टिव्स है और कनेक्टिव्स में कंजंक्शंस भी आते हैं क्योंकि है ही बेसिकली वही। तो हमारे पास दो टाइप्स होती हैं कंजंक्शंस की, हमने सेमेस्टर 2 के अंदर पढ़ा था। एक थी हमारे पास फैन बॉयज वाली टाइप यानी कि जो कहलाती है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, और दूसरी हमारे पास थी सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। तो मैंने आपसे ये जिक्र किया था कि हम कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस जो हैं वो अपने सेमेस्टर 2 में पढ़ रहे हैं, एंड लकीली इन फोर्थ सेमेस्टर नाउ यू आर हैविंग सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस आल्सो, तो हम उनकी तरफ भी जाएंगे, राइट। सो दे आर ऑन दिस वेबसाइट। आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू वन ऑन वन कनेक्टिव्स विद एग्जांपल्स इंशाल्लाह। ओके, सो हम विदाउट फर्दर वेस्टिंग टाइम हम जल्दी से क्विकली फैन बॉयज को रिवाइज कर लेते हैं, बिकॉज आई फील लाइक कि योर टीचर can give you the fanboys as well in your paper. So as you may know that there will be 5 connectives questions in your MCQs, right? So 5 means very big deal, right? Okay, so हमारे पास सबसे पहले होता है हम पहले डिस्कस कर लेते हैं and को, ठीक है। and जब भी आप किसी चीज के अंदर एडिशन करते हैं, whenever you do addition in anything, right? For example, I need a syringe and a needle. तो आपको सिरिंज और नीडल दोनों चाहिए, राइट। सो फॉर दोनों आपने क्या किया कि आपने जो है वो वहां पे एंड लगा के उसको ऐड कर दिया, ऑलराइट। सो नाउ वी हैव कंट्रास्ट। कंट्रास्ट जब भी आप यूज करते हैं, फॉर एग्जांपल इसके बरक्स या लेकिन वाली जो बात होती है, राइट, फॉर दैट इन कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, अगर आप कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस की बात कर रहे हैं तो वहां पर होता है बट और येट। लेकिन अगर आप सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन की बात करेंगे तो वहां पे कुछ और आपके पास कनेक्टिव्स आते हैं, राइट। सो वी आर नॉट गोइंग इनटू दैट नाउ। हम कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के ऊपर रहते हैं ताकि हम इसको रिवाइज करें, एंड देन फिर वी विल गो फॉर द सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस। कंट्रास्ट के लिए जब आप यूज करते हैं, फॉर एग्जांपल शी इज वेरी रिच बट वेरी हम्बल। सो यूजुअली क्या होता है कि मतलब ये पोल अपार्ट वाली बात है ना, राइट। इट्स वेरी सनी टुडे बट आई विल गो टू माई ट्यूशन। अब बहुत ज्यादा धूप है आज लेकिन मैं अपने ट्यूशन जाऊंगा, राइट। सो यू कैन से दिस, आई एम नॉट फीलिंग वेल येट आई एम इन कॉलेज। मुझे बिल्कुल भी सही फील नहीं हो रहा है लेकिन मैं फिर भी इसके बावजूद भी मैं कॉलेज में बैठा हुआ हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ या फिर पढ़ रहा हूँ, समथिंग लाइक दैट। ओके, देन यू हैव द रीजन। जब भी आप रीजन की बात करते हैं तो देखिए, आप जो ये देख रहे हैं ना कि ये जो सबऑर्डिनेट, ये जो बिकॉज दिखा हुआ है, दैट्स एक्चुअली द सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। ये मैंने आपको बताया भी था कि जहां पर आपको लगे कि यार बिकॉज आ रहा है वहां पर आप फॉर लगाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, ही इज वेरी रिच फॉर ही इज हार्ड वर्किंग। भाई वो मेहनती है इसीलिए तो वो अमीर है। या ही इज वेरी एजुकेटेड फॉर ही रीड्स मैनी बुक। वो बहुत तालीमी याफ्ता है, क्यों? रीजन इज बिकॉज, या तो फिर फॉर वो पढ़ता बहुत है, ऑलराइट। सो जब भी हम सो की बात करते हैं तो हम यहाँ पे रीजन को दे रहे होते हैं, राइट। यहाँ पे भी रीजन होता है। फॉर एग्जाम्पल, शी हैज अ फैमिली इन दुबई। उसकी फैमिली जो है वो दुबई में है, सो शी माइट मूव देयर। सो हो सकता है कि वो वहां पे चली जाए। ओके, सो दैट्स कॉल्ड द सो एंड फॉर डिफरेंस। ओके, ऑप्शंस जिसमें और आता है, राइट। Would you like to have strawberry ice cream or vanilla ice cream? अब जैसे कि सर्दियां हैं तो आपके घर पे अगर कोई मेहमान आता होगा तो आप उससे पूछते हैं Would you like to have coffee or tea? अब उसकी चॉइस है, राइट। यू आर गिविंग हिम ऑप्शन कि भाई आपको कॉफी चाहिए या तो फिर आपको चाय चाहिए, राइट। चाय चाहिए कौन सी जनाब? यस एग्जैक्टली, आई वॉन्ट नाइदर स्ट्रॉबेरी और नॉर वैनिला। ठीक है, अगर कोई अच्छा मेहमान होगा, राइट, तो आपसे बोलेगा नो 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 सर, आई वॉन्ट नाइदर कॉफी नॉर टी। ना तो मुझे कॉफी चाहिए और ना ही मुझे चाय चाहिए। ओके, फिर आप उसको दोबारा से इंसिस्ट करेंगे, फिर वो हाँ बोल देगा, राइट। तो यूजुअली हमारे यहाँ पर ऐसे ही होता है। सो अब नाइदर जहां पर आ गया ना, वहां पे नॉट तो पक्का वाला है कि वो आना है, राइट। अब नाइदर की जगह पे ना नॉट भी आ सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे बोलूं नो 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 आई डोंट वांट कॉफी नॉर टी, ना तो मुझे कॉफी चाहिए और ना ही मुझे टी चाहिए। अब मुझे यहाँ पर नाइदर या नॉट लगाने की जरूरत नहीं थी, मैंने सिंपली पहले जो है वो नॉट लगा दिया और फिर मैंने नॉट लगाया। ओके, सो दीज वर द योर कंजंक्शंस। तो अगर आप देखना चाहें तो एक मरतबा इसको पढ़ लीजिए, राइट।
मैंने थोड़ा सा पॉज किया हुआ है और आप भी इसको पॉज कर लीजिए वीडियो को, ताकि आप इसको पढ़ लीजिए और फिर जब आप इसको सॉल्व कर लें अपने माइंड के अंदर, तो here are the right answers for you. Okay, so you can check well you have done it or not. Okay, so ये बहुत ही छोटी सी वीडियो थी, and in the other video, in another part of the video, I'll be explaining you some of the important subordinating conjunctions जिसका मैंने आपको बताया है कि वो ज़रूर ज़रूर आएंगे, right? So you have to watch that video to make your full understanding, and then we will have the quiz video inshallah. Thank you.